हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल इजी लर्निंग विद हिमाल। सो माय नेम इज़ हिमाल शर्मा, आई एम एन एजुकेटर ऑन एन अकेडमी। तो अगर आप मेरी फ्री क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं, लाइव सेशंस अटेंड करना चाहते हैं, तो गाइज यू कैन फॉलो मी ऑन एन अकेडमी एंड यू कैन अटेंड माई लेक्चर्स देयर। आई हैव पुट इन द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो। सो विद दिस वीडियो आई ब्रिंग अ वेरी इंटरेस्टिंग सीरीज ऑन माई चैनल विच इज़ नोन एज सुपर 30 ग्रामर सीरीज। नाउ वॉट इज द सुपर 30 ग्रामर सीरीज? आई एम गोइंग टू ब्रिंग 30 इंपॉर्टेंट चैप्टर्स ऑफ ग्रामर, शॉर्ट 30 वीडियोज ऑन ग्रामर, जो आपको बहुत हेल्प करेंगे in improving your grammar section as well as your overall English paper. इससे आपका writing skills, literature section plus आपका reading section भी बहुत अच्छा clear हो जाएगा, and this will also help you in improving your overall English including your spoken English. So please attend these chapters and I again welcome to this super 30 grammar series. So this is your chapter 1 on this series in which I am going to discuss 4 types of modals, and this series is for every grade. If you're in grade 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, so it is beneficial for every grade, especially for those who are appearing for the board exams. So guys, in this I'm going to discuss 4 type of modals, that is can, may, might and could. ये कुछ ऐसे मॉडल्स हैं जिनके क्वेश्चंस ग्रामर सेक्शन में भी पूछे जाते हैं, और इसकी वजह से आपके बहुत मार्क्स कटते हैं क्योंकि आप ग्रामेटिकल मिस्टेक्स करते हो। तो चलिए इन चारों मॉडल्स को अच्छे से समझते हैं और लेट्स बिकम एक्सेल इन दिस। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज लेक्चर। उससे पहले मैं आपको अनअकैडमी के एक बहुत ही कूल सब्सक्रिप्शन प्लान के बारे में बताने वाला हूँ, जिसको कहते हैं आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन प्लान। Unacademy has launched a new subscription plan which is known as Iconic Subscription Plan. So basically it is an extension of Plus Subscription Plan. So either an existing Plus learner can upgrade to Iconic, or a new learner can also take Iconic Plan. So the price points for Iconic Subscription Plan is slightly different from your Plus Subscription Plan, because the learner will get some additional benefits. Like in Plus, you are getting interactive live classes, India's best educators, live tests and quizzes, Creative Corner. Now, what is the advantage of taking Iconic Subscription? It is that a personal mentor will be assigned to you. There will be dedicated live doubt classes for all Iconic learners. The personal mentor will speak to you, your parents, and provide you with a proper study plan. So guys, it will help you in creating a very structured study. So guys, now I'm starting with chapter 1, that is your modals. तो सबसे पहले देखते हैं मॉडल्स क्या होते हैं। ठीक है, मॉडल्स को हम मॉडल ऑक्सिलरीज भी कहते हैं, मॉडल वर्ब्स भी कहते हैं। सो लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट आर मॉडल वर्ब्स। सो इन योर इंग्लिश आपने कुछ इस तरह के वर्ड जरूर देखे होंगे, कैन, मे, माइट, कुड, विल, शैल, मस्ट, have to, ought to. So such kind of verbs are called your modal verbs, which are very very important and very frequently used in your English grammar. So in this chapter 1 of Super 30 grammar series, I am going to discuss 4 most important types of modals, which is your can, may, might and could. And the rest 5 or 6 modals which are left, I will discuss in chapter 2. So shuru karte hain sabse pehle can, may, might और could से। तो पहले मैं modal verbs की कुछ important characteristics आपको बता दूं। modal verbs में कभी भी ed form नहीं होती। ठीक है, कभी भी मॉडल वर्ब में ईडी फॉर्म नहीं होती, V2, V3 कोई भी फॉर्म नहीं होती। मॉडल वर्ब्स की सिर्फ एक ही फॉर्म होती है, दैट इज़ अ फर्स्ट फॉर्म, दैट इज़ अ V1 फॉर्म। एंड सेकंड थिंग, मॉडल वर्ब्स में कभी भी ING नहीं लगता, मतलब कैन हमेशा कैन ही रहता है, कैन कभी कैंड नहीं होता, कैन कभी कैनिंग नहीं होता। ठीक है, तो ये चीज आप हमेशा याद रखना, जो मॉडल वर्ब्स होते हैं उसमें सिर्फ एक ही फॉर्म होती है, दैट इज अ फर्स्ट फॉर्म, और उसमें आईएनजी नहीं लगता। तो चलिए अब देखते हैं कि कहां पे आपको कैन यूज करना है, कहां पे आपको मे यूज करना है, कहां पे आपको कुड यूज करना है, कहां पे आपको माइट यूज करना है।
सो लेट अस फर्स्ट डिस्कस द यूज ऑफ कैन. सो कैन कहाँ पे यूज होता है? कैन वहाँ पे यूज होता है वेयर वी एक्सप्रेस एबिलिटी और कैपेसिटी. जहाँ पे हम सेंटेंसेस में ये एक्सप्रेस करते हैं कि वी हैव एबिलिटी टू परफॉर्म एन एक्शन और वी हैव कैपेसिटी टू परफॉर्म एन एक्शन, वहाँ पे यूज आता है कैन का. तो चलिए एग्जांपल्स के साथ समझते हैं. अगर मैं पहला एग्जांपल लिखता हूँ, आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर. तो पहले एग्जाम्पल मैंने लिखा है आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर. इसका मतलब है कि आई हैव द एबिलिटी टू स्विम अक्रॉस द रिवर, आई हैव द कैपेसिटी टू स्विम अक्रॉस द रिवर, कि मुझे लगता है कि मेरे अंदर एबिलिटी है कि मैं रिवर को क्रॉस कर सकता हूँ, मैं इस रिवर के क्रॉस स्विम कर सकता हूँ. तो इसलिए मैंने यहाँ पे जो यूज़ किया है मॉडल वर्ब वो है आपका कैन. अगर मैं यहीं पे लिख देता आई मे स्विम अक्रॉस द रिवर, तो मेरे पूरे सेंटेंस का जो है मीनिंग ही चेंज हो जाता. ठीक है, ग्रामेटिकली बोथ सेंटेंसेस आर करेक्ट. आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर इज ऑल्सो करेक्ट एंड आई मे स्विम अक्रॉस द रिवर इज ऑल्सो करेक्ट. बट जो मॉडल वर्ब्स होते हैं वो सेंटेंस का मूड चेंज कर देते हैं. आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर का मतलब है आई नो आई हैव द एबिलिटी टू स्विम अक्रॉस द रिवर, और जब मैं यूज़ करता हूँ आई मे स्विम अक्रॉस द रिवर मीन्स आई एम डाउटफुल, कि मुझे लग रहा है कि मैं कर भी सकता हूँ नहीं भी कर सकता. तो मे जो है वो एक वीकर पॉसिबिलिटी के लिए यूज़ होता है. अगर हम कैन की बात करें अभी पहले, तो वो याद रखिए वो एबिलिटी और कैपेसिटी के लिए यूज़ होता है. चलिए मैं एक और सेंटेंस लिखता हूँ, She can work on this project. तो मैंने next sentence लिखा है She can work on this project. इसका मतलब है I know that she has the ability to work on this project. इसलिए जो मैंने model use किया है वो use किया है can. और आप मॉडल्स को इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में भी यूज़ कर सकते हैं. ठीक है, सपोज़ मैं कोई क्वेश्चन पूछता हूँ और वो मैं कैन से शुरू करता हूँ, बट उस क्वेश्चन का जो मीनिंग होना चाहिए सेंटेंस में वो एबिलिटी से ही रिलेटेड होना चाहिए. तो चलिए मैं एक क्वेश्चन लिखता हूँ जो कैन से स्टार्ट हो रहा है, कैन आई लिफ्ट दिस बॉक्स. सो इट बेसिकली सिग्निफाइज माई एबिलिटी टू लिफ्ट दिस बॉक्स, कि मैं पूछ रहा हूँ कि क्या मैं बॉक्स उठा सकता हूँ. दैट मीन्स डू आई हैव द कैपेसिटी और डू आई हैव द एबिलिटी टू लिफ्ट दिस बॉक्स. तो यहाँ पे भी एबिलिटी की बात हो रही है बट क्वेश्चन के फॉर्म में हो रही है, इसलिए हमने जो क्वेश्चन शुरू किया है वो हमारे मॉडल वर्ब कैन से की है. ठीक है, तो हमेशा याद रखिए जब भी सेंटेंस में एबिलिटी और कैपेसिटी की बात होगी तो यू हैव टू यूज कैन. सो आर नेक्स्ट मॉडल वर्ब इज मे. तो मे कहाँ पे यूज होता है? मे यूज होता है इन केस ऑफ पॉसिबिलिटी. दैट मीन्स व्हेन यू आर नॉट मच श्योर कि वो एक्शन परफॉर्म होगा या नहीं होगा, दैट थिंग विल टेक प्लेस और नॉट. जहाँ पे आपको पॉसिबिलिटी लगती है कि ऐसा हो सकता है बट यू आर नॉट श्योर अबाउट इट. ओके, सो जहाँ पे पॉसिबिलिटी की बात होती है, जहाँ पे आपको लगता है इट इज़ पॉसिबल कि ये एक्शन परफॉर्म हो जाए, तो आप वहाँ पे मे यूज़ करते हो. जब आप 100% श्योर नहीं हो बट आपको चांसेस लग रहे हैं, आपको पॉसिबिलिटी लग रही है उस एक्शन होने की, तो वहाँ पे आपका यूज़ होता है मे. तो चलिए मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, इट मे रेन टुमारो. ठीक है, तो सपोज़ आप देखते हो कि सडनली वेदर एकदम चेंज हो गया, तो आपको बहुत पॉसिबिलिटी लगती है कि आज का मौसम देख के मुझे ऐसा लग रहा है कि कल बारिश हो सकती है, बट ऑब्वियसली यू आर नॉट श्योर अबाउट इट. आप श्योर नहीं हो बट आपको पॉसिबिलिटी लग रही है कि ऐसा हो सकता है कि इट मे रेन टुमारो. तो जहाँ पे पॉसिबिलिटी की बात होती है वहाँ पे हम यूज़ करते हैं मे. लेट अस टेक वन मोर एग्जाम्पल, ही मे बी एट home. He may be at home. You are not sure whether he will be at home or not, but आपको possibility लग रही है कि हाँ वो घर पर हो सकता है. तो जहाँ पर possibility की बात आती है वहाँ पर भी हम may use करते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर use किया है may. So it may rain tomorrow, हो सकता है कि कल बारिश हो. He may be at home, ऐसा हो सकता है कि वो घर पे हो. So in case of possibility we use may and in case of ability or capacity we use can.
सो नेक्स्ट यूज ऑफ मे एज वेल एज कैन इज वेयर यू हैव टू टेक परमिशन. जब आपको किसी से परमिशन लेनी होती है तो आप बहुत कंफ्यूज हो सकते हो कि मैं मे यूज करूँ या कैन यूज करूँ. तो चलिए आज ये कंफ्यूजन भी दूर करते हैं. नाउ वी आर टॉकिंग इन केस ऑफ परमिशन, कि जब आपको किसी से परमिशन लेनी हो, ठीक है, तो परमिशन दो तरह की होती है. एक आप बोल सकते हो बहुत ही फॉर्मल परमिशन, ठीक है, ये फॉर्मल परमिशन हो सकती है जो आप किसी एक फॉर्मल अथॉरिटी से लेते हो, अपने टीचर से लेते हो, प्रिंसिपल से लेते हो या वेरी एल्डरली पर्सन से लेते हो. और कुछ परमिशंस होती हैं जो इनफॉर्मल होती हैं, कि सपोज़ आप कैजुअली किसी चीज़ के लिए, आपको कोई चीज़ बोरो करनी है अपनी फ्रेंड से, तो आप अपने फ्रेंड से कोई परमिशन ले रहे हो. सो इन केस ऑफ इनफॉर्मल परमिशन, वो परमिशन जो इतनी फॉर्मल नहीं होती, आप नॉर्मली आप किसी से परमिशन ले रहे हो किसी चीज़ के लिए, तो वहाँ पे आप दोनों मॉडल वर्ब यूज़ कर सकते हो. वहाँ पे कैन भी करेक्ट होगा और मे भी करेक्ट होगा. सो जहाँ पे जो आपकी परमिशन होती है वो इनफॉर्मल होती है, वहाँ पे वी कैन यूज़ बोथ. हम कैन भी यूज कर सकते हैं और हम मे भी यूज कर सकते हैं. बट जहां पे आपकी फॉर्मल परमिशन होती है, यू आर टेकिंग परमिशन फ्रॉम योर टीचर, इन दैट केस यू कैन नॉट यूज कैन. आप सिर्फ वहां पे मे ही यूज कर सकते हो. तो चलिए मैं बहुत इजी एग्जांपल लेके आपको समझाता हूं. तो सपोज यू हैव टू बोरो अम्ब्रेला फ्रॉम योर फ्रेंड. आपको अपने फ्रेंड से एक अम्ब्रेला बोरो करना है. सो जब आप अपने फ्रेंड से कोई चीज़ बोरो कर रहे हो, दैट इज़ नॉट फॉर्मल, दैट इज़ इनफॉर्मल. तो वहाँ पे आप कैन भी यूज कर सकते हो और आप मे भी यूज कर सकते हो. सो दैट मीन्स कैन आई बोरो योर अम्ब्रेला. This sentence is absolutely correct. Can I borrow your umbrella? आप permission ले रहे हो और ये informal permission है. But अगर मैं यहाँ पे can को हटा कर may लगा दूँ, may I borrow your umbrella? So this is also correct. बल्कि जब आप may लगा देते हो तो आपकी permission और ज़्यादा respectful हो जाती है. But can is also correct and may is also correct. Can I borrow your umbrella is also correct and can I May I borrow your umbrella is also correct. अब बात करते हैं formal permissions की. तो formal permission में आप can नहीं use कर सकते, you can only use may. So suppose you're outside the class and your teacher is teaching inside the class and you have to take permission. So ये तो आपने सबने बचपन से बोला ही होगा क्लास में एंटर होने से पहले, may I come in sir और may I come in ma'am. तो वहाँ पे आप कभी can नहीं use कर सकते, आप may use करते हो because it is a formal permission. तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ may I come in sir. क्लियर? सो यहाँ पे बहुत ही फॉर्मल वे में आप परमिशन ले रहे हो, इसलिए हमने यूज़ किया है मे. सो अपार्ट फ्रॉम परमिशन, मे का यूज़ एक और जगह होता है, दैट इज़ व्हेन यू आर मेकिंग अ विश. जब आप किसी चीज़ के लिए विश कर रहे हो, वहाँ पे भी मे यूज़ होता है. सो इन केस ऑफ विश ऑल्सो वी यूज़ मे. विश के केस में हम कैन नहीं यूज़ कर सकते, सिर्फ हम क्या कर सकते हैं, मे यूज कर सकते हैं. तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं. मे यू लिव हैप्पीली लॉन्ग. और जब भी हम कोई विश एक्सप्रेस करते हैं सेंटेंस में, तो उसके बाद हम एक्सक्लेमेटरी मार्क लगा देते हैं. दिस इज कॉल्ड एन एक्सक्लेमेटरी मार्क. सो दिस इज अ विश यू आर मेकिंग, कि आई विश यू लिव हैप्पीली लॉन्ग. सो इन केस ऑफ विशेज ऑल्सो यू यूज मे. तो विश के केस में भी आप क्या करते हो, आप मे यूज करते हो, आप कैन यूज नहीं करते. सो मे यू लिव हैप्पीली लॉन्ग. सो दिस विल बी योर करेक्ट यूसेज ऑफ मॉडल वर्ब मे. सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द यूज ऑफ कुड एंड माइट. तो अब बात करते हैं कुड और माइट की. अगर आपको कैन और मे समझ आ गया, तो कुड और माइट तो बहुत इजीली समझ आ जाएगा, बिकॉज कुड इज द पास्ट इक्विवेलेंट ऑफ कैन एंड माइट इज द पास्ट इक्विवेलेंट ऑफ मे. सो यू माइट बी कंफ्यूज कि व्हाट डू यू मीन बाय पास्ट इक्विवेलेंट. तो समझिए, जहाँ पे हम कैन यूज करते थे और जहाँ पे हम मे यूज करते थे, वो जनरली हमारे सेंटेंसेस थे प्रेजेंट टेंस के. जब हम वही सेम चीज़ यूज़ करते हैं पास्ट में, तो हम
could और might use करते हैं. मतलब कोई sentence present tense में हो और it talks about ability और capacity और informal permission, तो हम can use करते हैं. और अगर वही sentence past tense में चला जाए जहाँ पे हम ability, capacity और informal permission की बात करें तो हम could use करते हैं. तो can is used for present tense, could is used for past tense. Similarly, may कहाँ पे use होता है? May use होता है present tense में और might use होता है past tense में. मतलब अगर हम किसी possibility की बात करें या हम formal permission की बात करें, informal permission की बात करें या किसी wish की बात करें present tense में, तो हम may use करेंगे. और इन्हीं सब चीज़ों को अगर हम past tense में लिखें तो हम might use करेंगे. चले example से समझते हैं और इस concept को भी हम clear करते हैं. तो मैंने आपको कैन के केस में एक एग्जाम्पल दिया था. आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर. तो अगर आप ध्यान से देखिए, द स्विम इज योर प्रेजेंट टेंस. तो हमने क्या यूज किया था? कैन. अगर मैं लिख दूं आई डैश स्विम अक्रॉस द रिवर When I was young, तो swim अभी भी present tense में है, but sentence past tense में चला गया है क्योंकि यहाँ पे was लग गया है. अब वो बात कर रहा है कि मैं swim कर सकता था जब मैं young था, जब मैं छोटा था. तो sentence का form ही change हो गया है, sentence आपका past tense में आ गया. तो इस case में हम can नहीं use करेंगे, इस case में हम use करेंगे could. तो अब आप ध्यान से देख सकते हैं, जब हमने प्रेजेंट टेंस में सेंटेंस लिखा तो मैंने कैन यूज किया, आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर. और जब मैंने वही सेम सेंटेंस को पास्ट टेंस में चेंज कर दिया तो हमने कुड यूज किया, आई कुड स्विम अक्रॉस द रिवर व्हेन आई वाज यंग. उसी तरह से अब समझते हैं मे और माइट. सो मे के केस में मैंने अभी आपको एक सेंटेंस बताया था, ही मे बी एट होम. तो प्रेजेंट टेंस में है तो हमने यहां लगा दिया मे. ठीक है, प्रेजेंट टेंस में है तो हमने लगा दिया मे. चलिए इस सेंटेंस को पास्ट टेंस में चेंज करते हैं. आई थॉट ही डैश बी एट होम. तो इसका मतलब है आई थॉट. अब क्या है, पॉसिबिलिटी की बात हो रही है तो ये तो मैं समझ गया कि मे या माइट ही लगेगा, बट ध्यान दीजिए थॉट है, थिंक नहीं है. अगर थिंक लिखा होता तो सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में होता, बट थॉट वर्ड यूज हुआ है मतलब सेंटेंस पास्ट टेंस में है. तो मे या माइट में से ही आएगा क्योंकि बात पॉसिबिलिटी की हो रही है, बट सिंस ये सेंटेंस पास्ट टेंस में है तो मे नहीं यूज करेंगे, हम यूज करेंगे माइट. सो आई थॉट ही माइट बी एट होम. तो जब मैंने प्रेजेंट टेंस में यूज किया तो हमने यूज किया मे, ही मे बी एट होम. और जब मैंने यही सेम सेंटेंस पास्ट टेंस में यूज किया तो मैंने माइट यूज किया, आई थॉट ही माइट बी एट होम. सो चलिए एक बार दोबारा से चारों मॉडल वर्ब्स को हम रिवाइज कर लेते हैं. तो सबसे पहले अगर हम बात करें कैन की, तो कैन कहाँ कहाँ यूज होता है? एबिलिटी के लिए, कैपेसिटी के लिए, इनफॉर्मल परमिशन के लिए यूज होता है आपका कैन. और अगर मैं बात करूं मे की, तो वो यूज होता है पॉसिबिलिटी के लिए. व्हेन यू आर नॉट श्योर बट आपको लगता है किसी चीज को करने की पॉसिबिलिटी हो सकती है, प्लस अगर आप एक फॉर्मल परमिशन लेते हो. और इनफॉर्मल परमिशन में भी आपका मे यूज हो सकता है. उसके अलावा व्हेन यू मेक अ विश, जब आप विश एक्सप्रेस करते हो तब भी आपका मे यूज होता है. और मे और कैन ये आपके यूज होते हैं प्रेजेंट टेंस में, जब बात प्रेजेंट टेंस की हो रही हो. जब यही सेम चीजों का यूज, इन्हीं दोनों मॉडल वर्ब्स का यूज पास्ट टेंस में होता है, अगर बात पास्ट टेंस की हो तो कैन की जगह वी यूज कुड. तो कैन की जगह आ जाता है कुड और मे की जगह आ जाता है माइट. सो आई होप आपको ये चारों मॉडल वर्ब्स बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे. तो चलिए टू क्वेश्चंस इसके ऊपर करते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, एंड यू कैन ऑल्सो सॉल्व अलॉन्ग विद मी. सो दिस इज योर क्वेश्चन, यू कैन ऑल्सो सॉल्व अलॉन्ग विद मी. ही डैश डू दिस इफ ही ट्राइड. देर आर फोर ऑप्शंस,
कैन कुड मे एंड माइट। तो मैं आपको बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूँ, जब इस तरह का क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप टेंस देख लो कि वेदर ये प्रेजेंट टेंस है या आपका पास्ट टेंस है। जब आपको टेंस पता चल जाएगा तो आपके दो ऑप्शंस तो ऐसे ही रूल आउट हो जाएंगे। अगर हम यहाँ पे वर्ब देखें तो वो है ट्राइड, ठीक है। अगर ट्राई लिखा होता तो हम इजीली कह सकते थे कि ये जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट टेंस में है, बट यहाँ पे लिखा है ट्राइड, दैट मीन्स द सेंटेंस इज इन पास्ट टेंस, ठीक है। तो मतलब जो प्रेजेंट टेंस वाले ऑप्शंस है वो तो हमारे हट जाएंगे। तो हमें पता है जो कैन और मे है ये हमारे प्रेजेंट टेंस के लिए यूज होते हैं, तो कैन और मे तो श्योरिटी के साथ नहीं आएगा क्योंकि सेंटेंस पास्ट टेंस में है। तो अब आ सकता है कुड या माइट। कुड क्या है? पास्ट टेंस में अगर कोई एबिलिटी कैपेसिटी के बारे में शो करता है, मतलब वी आर श्योर कि उसमें एबिलिटी है ये काम करने की, तो हम कुड यूज़ करते हैं। और अगर पास्ट टेंस में वी आर नॉट श्योर, हमें पॉसिबिलिटी लग रही है कि एक्शन हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, तो हम माइट यूज़ करते हैं। अब ये सेंटेंस सिंपली हमें बता रहा है कि सेंटेंस कह रहा है कि वो ये काम कर सकता है अगर वो ट्राई करे, मतलब हम श्योर नहीं हैं कि एबिलिटी है कैपेसिटी है कि एक्शन होगा ही होगा, हम श्योर नहीं हैं, हमें पॉसिबिलिटी लग रही है। और ये पॉसिबिलिटी किसने डिफाइन करी? हमारे वर्ड इफ ने। तो यहाँ पे इफ लग गया, जिसको हम हिंदी में अगर हम बात करें इफ का मतलब होता है अगर, ठीक है। इसका मतलब है कि अगर वो ट्राई करेगा तो वो ये काम कर सकता है। तो यहाँ पे बात आती है पॉसिबिलिटी की, ये काम तभी पॉसिबल है अगर वो ट्राई करेगा, मतलब यहाँ पे श्योरिटी नहीं है, हमें कंफर्म नहीं पता कि ही हैज़ द एबिलिटी ही विल डू, हम एक पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं कि तभी पॉसिबल हो सकता है अगर वो ट्राई करे। तो पॉसिबिलिटी की केस में हम क्या यूज़ करते हैं? मे, बट ये पास्ट टेंस है तो हम क्या यूज़ करेंगे? माइट। तो कुड आपका नहीं होगा, क्या होगा? माइट होगा। बट अगर हम यहाँ पे कुड लिखें ही कुड डू दिस इफ ही ट्राइड, तो ग्रामेटिकली ये सेंटेंस ठीक है, बट अगर हमें मॉडल वर्ब करेक्ट चूज करना हो तो ये रॉन्ग हो जाएगा, बिकॉज पॉसिबिलिटी के केस में हम माइट यूज करते हैं। तो चलिए एक और एमसीक्यू करते हैं। सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 2, आई डैश कंप्लीट माई होमवर्क ईजिली। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था कि देखो टेंस कौन सा है, प्रेजेंट टेंस है या आपका पास्ट टेंस है। तो यहाँ पे लिखा है आई कैन कंप्लीट, तो कंप्लीट आपका फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, तो आपको ईजिली पता चल गया ये प्रेजेंट टेंस है। आई डैश कंप्लीट माई होमवर्क ईजिली, तो प्रेजेंट टेंस है, तो भाई पास्ट टेंस वाले रूल आउट कर दो। तो कुड और माइट तो नहीं आएगा क्योंकि ये पास्ट टेंस में है। अब प्रेजेंट टेंस की बात आ रही है तो आपका यूज हो सकता है कैन यूज हो सकता है या माइट यूज या मे यूज हो सकता है। आई नो आप सबको आंसर इजीली दिख गया होगा क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया था कि जब हम एबिलिटी और कैपेसिटी की बात करते हैं तो हम कैन यूज करते हैं, यहाँ पे कहीं पॉसिबिलिटी की बात तो हो ही नहीं रही है। मतलब कंप्लीट माई होमवर्क ईजिली, मैं अपना होमवर्क ईजिली कंप्लीट कर सकता हूँ, मतलब मैं कह रहा हूँ कि मेरे अंदर वो एबिलिटी है, मेरे अंदर वो कैपेसिटी है कि मेरा होमवर्क ईजिली कंप्लीट हो सकता है। मैं डाउटफुल नहीं हूँ, मैं पॉसिबिलिटी की बात नहीं कर रहा, मैं बहुत ही श्योरिटी के साथ कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूँ कि मेरा होमवर्क ईजिली कंप्लीट हो सकता है। सो व्हेन सेंटेंस टॉक्स अबाउट एबिलिटी और कैपेसिटी, इन दैट केस वी यूज कैन। तो इसलिए यहां पे मे तो बिल्कुल ही नहीं आएगा, आपका क्या आएगा? कैन आएगा। सो यहां पे हम लिख देंगे कैन। सो दैट वॉज ऑल अबाउट योर चैप्टर 1 ऑफ सुपर 30 ग्रामर सीरीज, और चैप्टर 2 में मैं बाकी के मॉडल वर्ब डिस्कस करूंगा। एंड यू कैन राइट इन कमेंट सेक्शन, और आप मेरे को सजेस्ट कर सकते हो कि आप कौन कौन से टॉपिक्स चाहते हो इस सुपर 30 सीरीज में। सो गाइज, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। एंड गाइज, यू कैन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम ऑल्सो, ऑन इंस्टाग्राम आई एम गोइंग टू पोस्ट वेरी कूल पोस्ट related to your English grammar, तो आप मुझे Instagram पे follow कर सकते हैं, Facebook पे follow कर सकते हैं, और अब वहाँ पे मुझे अपने doubts भेज सकते हैं। And also you can send your doubts to my email ID, ठीक है, मैं reply करता हूँ अपने हर subscriber को, अगर आप कोई भी doubt वहाँ पे भेजेंगे I will reply you। And guys, if you are planning to buy amazing Unacademy Plus subscription or iconic subscription, तो अब आपको मिल सकता है 10% off अगर आप मेरा referral code use करेंगे। मेरा referral code है easy himal, EASYHIMAAL,
तो अगर आप ये वाला कोड यूज़ करके अनअकैडमी का प्लान लेते हैं, वैसे भी एग्ज़ाम्स आने वाले हैं और अपनी ऑनलाइन एजुकेशन को बहुत इंटरेस्टिंग बनाते हैं, तो आप ये कोड यूज़ करिए और आपको मिलेगा 10% ऑफ। एंड इफ़ यू हैवंट सब्सक्राइब माई चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल ईजी लर्निंग विद हिमाल, एंड डू वॉच माई लाइव लेक्चर्स ऑन अनअकैडमी ऑल्सो। थैंक यू गाइज, हैव अ गुड डे।